बड़ा जबरदस्त मुकाबला। मैच रेफरी सैयद शजीफ हसन जेपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वेलकम बैक टू शमदीद। और आज के नाइट का एक और ज़बरदस्त मुकाबला मुस्लिम हैंड एफसी और यूथ एफसी मीरपुर के दरमियान। और आज बिल्कुल दूसरी नाइट और दूसरी नाइट का तीसरा मुकाबला इस वक्त आपकी स्क्रीन पे। 7वां अल-ज़की अल पंजाब फ्लड फुटबॉल टूर्नामेंट यूथ फुटबॉल की नुमाइंदगी कर रही है अरबाज, जो कि कैप्टन है। उनका साथ कीपर अब्दुल्ला। स्टॉपर पे खेलेंगे जी हसाम और महवर। राइट विंगर में सयाम और मोईब अली। स्ट्राइकर पे फॉरवर्ड में खेले हसन बाट और शायान। दूसरी जानब से इंटरनेशनल फुटबॉलर जुनैद शाकिर और ज़ैनब बरेन के साथ पाकिस्तान अंडर 19 के फुटबॉलर अदील अहमद स्टॉपर में। उनके साथ शाहिद फरीद जो कि कप्तान जो स्ट्राइकर में खेलेंगे। शाहिद फरीद, असद नासर मिड में और राइट विंगर साजिद और नसीम खान। येलो शर्ट में यूथ फुटबॉल क्लब और नेवी ब्लू में मुस्लिम हैंड्स। जी तो मैच का आगाज करेंगे जी साजिद स्ट्राइकर। बॉल को कैरी करते हुए दूसरे हाफ में जारी शामिल। ये खतरनाक हो सकता है। बॉल पे उतना ही अच्छा डिफेंस है। बेहतरीन स्टॉपर जुनैद शाह मौजूद। क्या होगा जी 7वां पंजाब अल-ज़की का बहुत बड़ा मैच यूथ एफसी मीरपुर का मुकाबला। मुस्लिम है बड़ी अच्छी ट्राई थी लेकिन बड़ी अच्छी क्लियर किया बॉल को। खतरनाक हो सकता है और बेहतरीन कीपिंग है यूथ फुटबॉल क्लब यूथ फुटबॉल क्लब अब्दुल्ला। अच्छी ट्राई थी और बीट हो चुके थे लेकिन स्कोर करने में नाकाम। बड़ी अच्छी ट्राई महवर की जानब से। अदील आबद के पास बॉल में शामिल लेकिन बॉल को क्लियर किया यूथ फुटबॉल क्लब ने। मीरपुर के पास मुस्लिम हैंड्स थ्रो करेंगे जी मुस्लिम हैंड। कीपर के पास बॉल शाहिद फरीद कैप्टन स्ट्राइकर जी आबद अली में पहुंच चुके थे लेकिन बड़ा अच्छा क्लियर मुकम्मल कंट्रोल अभी तक। बड़ी अच्छी कीपिंग है यूथ फुटबॉल के कीपर अब्दुल्ला। यूथ फुटबॉल के पास बॉल जी डी के पास पहुंचे और एक बार फिर बड़ी बेहतरीन ट्राई थी मुस्लिम हैंड्स की जानिब से। स्ट्राइक
स्ट्राइकर है साजिद और नसीम खान, बड़ा अच्छा पेयर साजिद नसीम खान जुनैद शाह अदील। फाउल का इशारा रेफरी की जान, रेफरी के फराज़े जान सैयद शाज़ेब ज़ेबी। साजिद पहुंच चुके थे डी के लिए। महवर के पास बॉल मौजूद है मुस्लिम हैड के। जुनैद के पास बॉल पर पहुंच चुके हैं मुस्लिम हैड। साजिद मौजूद है। बेहतरीन ट्राई थी, हतलाक हो सकता था लेकिन बीट किया। बड़ा करीबी मामला था। बड़ी जबरदस्त ट्राई यूथ फुटबॉल क्लब के मोईन अली। रेफरी शाज़ेब ज़ेबी। जबरदस्त कीपिंग यूथ फुटबॉल क्लब के कीपर अब्दुल्ला। बड़ा अच्छा डिफेंस है महवर। स्टॉपर पे तौर पे खेल रहे हैं महवर, बड़ी अच्छी स्टॉपर जी। जी बॉल को कैरी करते हुए सेंटर पर डी में शामिल खतरनाक हो सकता है और मुस्लिम हैंड एक गोल स्कोर करने में कामयाब, मुकम्मल तौर पर बीट किया। टोटल यूथ फुटबॉल क्लब के डिफेंडर्स हसाम महवर महीब को मुकम्मल बीट किया और गोल स्कोर करने में कामयाब। बड़ा जबरदस्त गोल। मुस्लिम हैंड यूथ फुटबॉल क्लब 0। अच्छा अटैक किया था, मुसलसल 2 से 3 अटैक में स्कोर करने में कामयाब। ट्राई लेंगे बीट हो चुके थे। बड़ा जबरदस्त मुकाबला, पहले हाफ का खेल जारी। कॉर्नर मिलेगा यूथ फुटबॉल क्लब बेलपुर आजाद कश्मीर। अच्छा क्लियर किया। टीम पहुंच चुके हैं। मुस्लिम हैंड आबाद अली मुकम्मल तौर पर बीट किया। टोटल सयाम महवर हसाम कीपर अब्दुल्ला। अटैक पर अटैक, अटैक पर अटैक, अटैक पर अटैक बना हुआ मुकम्मल तौर पर बीट किया। मुस्लिम हैंड तो यूथ फुटबॉल क्लब आजाद कश्मीर 0। अटैक पर अटैक, पहले हाफ का खेल जारी। बड़े जबरदस्त अटैक किए राइट विंगर से लेफ्ट से मिडफील्डर और तौर पर बीट किया उनके स्टॉपर सियाम महवर और कीपर अब्दुल्ला।
दो तीन बड़े जबरदस्त अटैक रोके अब्दुल्ला ने जी। टेकना होगा जी, एक बार फिर डी में शामिल थे, लेकिन इस बार एक बार फिर कंट्रोल किया। रेफरी का इशारा, फाउल। हाँ जी, क्या हाल है? जी मसलम हैंड एक बार फिर बाल को लेकर निकले, टीम में शामिल। खतरनाक हो सकता है, बेहतरीन ट्राई थी, उतना ही अच्छा सेव किया अब्दुल्ला, और ये गोल स्कोर करने में कामयाब, मुकम्मल तौर पर बीट किया यूथ फुटबॉल क्लब के कीपर अब्दुल्ला। एक बार को बड़ा अच्छा सेव किया था अब्दुल्ला ने, लेकिन उतना ही अच्छा आबद अली की जानिब से बेहतरीन ट्राई और गोल स्कोर करने में कामयाब। मसलम हैंड 3, यूथ फुटबॉल क्लब आजाद कश्मीर 0।
मुस्लिम हैंड्स 4 यूथ फुटबॉल क्लब 0। जी पहला हाफ जो है वो मुकम्मल हो चुका है और मुस्लिम हैंड एफसी ने 4 गोल स्कोर किए और यूथ एफसी मीरपुर जब कोई भी गोल जो स्कोर करने में कामयाब नहीं हो पाई।
goalkeeper Abdullah, under 23 from Pakistan. आबद अली 6 नंबर की शर्ट में, जो कि नॉर्वे कप खेल चुके हैं पाकिस्तान स्ट्रीट चाइल्ड्स। पाकिस्तान फुटबॉल के स्टार्स प्लेयर इस ग्राउंड में। यूथ फुटबॉल क्लब के कीपर अब्दुल्ला, रेफरी की तरफ से फाउल का इशारा। सैयद शाहजेब ज़ेबी जो कि रेफरी के फराज अंजाम दे रहे हैं। दूसरे हाफ का खेल जारी, 4-0 की बातें बढ़ती हासिल है मसरफ हैंड फुटबॉल क्लब को। ट्राई करेंगे लेकिन उधर स्टॉपर मौजूद है जुनैद शाह, इंटरनेशनल फुटबॉलर जुनैद शाह। अदील अहमद 4 नंबर की शर्ट में, अदील अहमद पाकिस्तान अंडर 19। अदील अहमद, असद शाह, असद नासिर के पास जिस खतरनाक हो सकता है, टीम में पहुंच चुके हैं लेकिन उतना ही अच्छा डिफेंस करने में कामयाब यूथ फुटबॉल का मीरपुर के हसाम। बात अभी तक और बेहतरीन ट्राई और बेहतरीन गोल स्कोर करने में कामयाब मुस्लिम हैंड। एक बार फिर मुकम्मल तौर पर बीट किया यूथ फुटबॉल का कीपर अब्दुल्ला को और गोल स्कोर करने में कामयाब मुस्लिम हैंड। 5 यूथ फुटबॉल का आजाद कश्मीर 0। अटैक पर अटैक, हर अटैक को कामयाब बनाने में कामयाब इनके स्ट्राइकर्स और मुकम्मल तौर पर बीट किया आज 2017 में सेमीफाइनल खेलने वाली टीम यूथ फुटबॉल क्लब। टूर्नामेंट के मैचेस की लाइव कवरेज के लिए अल ज़कीफ फेसबुक पेज पर सैयद शबाज शाह ब्रॉडकास्टर के हमरा लाइव मैचेस। मसलम हैंड 5 गोल स्कोर करने का डी के अंदर पहुंच चुका है बॉल, लेकिन अब्दुल्ला कीपर मौजूद है उधर। लगता है अटैक बनाएंगे इस पर मरतबा यूथ फुटबॉल क्लब के पास बॉल। कप्तान अरबाज बॉल को कैरी करते हुए अरबाज से जी, लेकिन उधर उतना ही अच्छा डिफेंस, तगड़ा डिफेंस सिस्टम मौजूद पाकिस्तान एयरफोर्स की तरह, बेहतरीन डिफेंस। यूथ फुटबॉल क्लब के पास अच्छे मूव बनाई, पहुंच चुके हैं प्लेयर। ये खतरनाक हो सकता है, शामिल और उतना ही अच्छा डिफेंस करने में कामयाब अदील अहमद पाकिस्तान अंडर 19 खेल चुके, बड़ा अच्छा डिफेंस किया पूरे मैच में। मुस्लिम हैंड्स 5 यूथ फुटबॉल क्लब 0।
इतिहाद पंजाब हकी फ्लैडर फुटबॉल टूर्नामेंट जिसका आज दूसरा रोज आज़ाद कश्मीर यूथ फुटबॉल क्लब बमुकाबला मुस्लिम हैंड्स अदील के पास बाल पर पहुंचे अरबाज कैप्टन है मुस्लिम यूथ फुटबॉल क्लब के रेफरी का इशारा फोन मिलेगा यूथ को वो करेंगे यूथ स्टॉपर हसाम श्याम से अरबाज बॉल को क्लियर करने में कामयाब लेकिन पीछे डिफेंस फोर्स मौजूद है मुस्लिम हैंड्स 5 यूथ फुटबॉल क्लब 0 अब्दुल्ला जो कि कीपर अंडर 23 फ्रॉम पाकिस्तान फुटबॉल के बेहतरीन सितारे इस ग्राउंड की जीनत अदील अहमद 4 नंबर की शाम में पाकिस्तान अंडर 19 नॉर्वे कप खेल चुके हैं जी आबद अली पाकिस्तान स्ट्रेट चार्ज की जानब से इसके अलावा अब्दुल्ला जो कि कीपर है अंडर 23 फ्रॉम पाकिस्तान आज हमारे ग्राउंड की जीनत बने 5-0 की बाजी बरकरी पहले मैच में हासिल बार पर मुकम्मल कंट्रोल बनाए हुए में पहुंच चुके हैं जी देखना होगा और एक और गोल स्कोर करने में कामयाब मुस्लिम हैंड अपना 6वां गोल स्कोर करने में कामयाब मुकम्मल तौर पर बीट हुए अब्दुल्ला फ्रॉम यूथ फुटबॉल क्लब मीरपुर टोटल बीट किया अपनी उनकी डिफेंस सयाम और कैप्टन अरबाज अटैक बनाए हुए लेकिन हर अटैक जो कामयाब मिड में जी और पहुंच चुके हैं एक और गोल स्कोर करने में कामयाब बड़ा जबरदस्त गोल किया कीपर को बीट किया डिफेंस देखती रह गई और 7वां गोल स्कोर 7 गोल स्कोर करने में कामयाब मियां यूसीपी लाहौर को आरज़ की श्रेणी में खुशामदीद कहते हैं मियां असद पक्कामाला की जानब से अनाउंसर के लिए और 1000 का नाम इसके अलावा सैयद हसन मुजतबा CEO अल हाकम इलेक्ट्रॉनिक्स जनरल अनाउंसर के लिए 1000 रुपये नकद इनाम बहुत शुक्रिया जी आपकी मोहब्बत का सातवां और पंजाब की फ्लैडर फुटबॉल टूर्नामेंट आज के दिन का सबसे बड़ा मुकाबला यूथ फुटबॉल क्लब आजाद कश्मीर का मुस्लिम हैंड्स 7 से की बाजी बरतरी हासिल मुस्लिम फुटबॉल क्लब मुस्लिम हैंड्स फुटबॉल क्लब को जिसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं पाकिस्तान के जुनैद शाह जो कि स्टॉपर में खेल रहे हैं इनके साथ अदील अहमद पाकिस्तान अंडर 19 नॉर्वे कप खेल चुके हैं आबद अली पाकिस्तान स्टेट चैंपियन की नुमाइंदगी कर चुके हैं इसके अलावा अब्दुल्ला जो कि अंडर 19 पाकिस्तान की तरफ से खेल चुके हैं 7-0 की बाजी बरती हासिल जी देखना होगा ग्राउंड डी में पहुंच चुके हैं आबद के पास बाल इतनी ही अच्छी कीपिंग है बेहतरीन कीपिंग जी यूथ फुटबॉल क्लब की जानिब से बेहतरीन कीपिंग बड़ी अच्छी ट्राई थी मुस्लिम हैंड्स
शाबाश बच्चे जगह बना कर By the beach. शाबाश शाबाश बच्चा शाबाश अब्दुल्ला ओए अब्दुल्ला ध्यान बच्चे बंदा अपना देख शाबाश अब्दुल्ला गोल नहीं खाना आगे रख बंदे को चेक कर शाबाश ऐसे शाबाश गुड गुड असद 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 चल जैन आगे आ बच्चे आगे देख चल ठीक है शाबाश प्लेयर अपना देख आजा आजा आगे आजा तू जैन तू आगे आजा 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 छोड़ छोड़ आजा रे तू आगे आ आजा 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 आगे जगह बना जगह
कंग्रेचुलेशन मुस्लिम हैंड FC जनाब अपना मुकाबला जीतने में कामयाब।